हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं श्याम किशोर। आज हम बात करेंगे कफ कुठार रस के बारे में। कफ कुठार रस जो है वो आयुर्वेदिक औषधि है। इसका मुख्य काम होता है जैसे खांसी, छाती में कफ लगना, कफ का चिपकना, इसको छुटाता है और ये खांसी में बहुत आराम देता है और सांस जैसी समस्याओं को भी दूर करता है। ये जो टैबलेट रूप में आता है, इसको आप एक गोली सुबह शाम ले सकते हैं शहद के साथ। आप इसके बारे में और कोई आपको जानकारी चाहिए हो तो आप अपने नज़दीकी वैद्य से संपर्क करें।